आप भी वो पर्सन हो जिनको बार बार सर्दी होती है, जिनका नाक हमेशा बहता रहता है और गला हमेशा बैठा रहता है? तो ये 3 टिप्स आपके लिए। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर ऐश्वर्या और मैं एक आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर हूँ। अगर आपको भी बार बार सर्दी की तकलीफ होती है और सर्दी से नाक पूरा पैक हो जाता है, तो 3 रेमेडीज जो आपको बहुत राहत दिला सकती है। नंबर 1, सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण कफ को कम करने के लिए और कफ को बाहर निकालने के लिए बहुत सही रेमेडी है। सीतोपलादी चूर्ण अगर आप हर 3 से 4 घंटे बाद हनी के साथ 3-4 बार लोगे तो आपको कफ की प्रॉब्लम, गले में खिंचखिलाहट और आपका जो रेगुलर में स्नीजिंग का प्रॉब्लम हो रहा है वो कम हुआ दिखाई देता है। नंबर 2, काढ़ा। तो आप कहोगे काढ़ा किस चीज़ का बनाना है? सिंपल अदरक, तुलसी और ब्लैक पेपर का काढ़ा अतिरिक्त बढ़े हुए कफ को कम करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल देखा जाता है। इसके साथ ही बढ़े हुए कफ को पिघला के बाहर निकालने के लिए भी ये मैजिकल वर्क करता है। नंबर 3, टर्मरिक वाटर। जनरली टर्मरिक ये बहुत ही सही एंटीबायोटिक माना जाता है और अगर आप दिन में 2 बार टर्मरिक वाटर यानी कि हल्दी का पानी पियोगे तो आपको बढ़ा हुआ कफ कम हुआ दिखाई देता है। इसके साथ ही फीवर को भी बहुत बार कम करने के लिए ये बहुत ही मैजिकल वर्क करता है। ऐसे और टिप्स के लिए मेरे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए। थैंक यू।